देख सकते हैं आंखों में आंसू लिए प्रीतम सिंह जी के। ये भाई हैं, उन्हें नहीं पता था कि कल प्रीतम जी अपने साथ ऐसा कदम उठा लेंगे। उनका यही कहना है कि काफ़ी समय से बीमार चल रहे थे और बीमारी के कारण काफ़ी ज़्यादा मानसिक तनाव में आ जाते थे, जिसके चलते हो सकता है उन्होंने ऐसा कोई कदम उठाया है। बाकी ना जाने क्या उनके दिमाग में था। परिवार तो अब ये सोचता ही रह जाएगा कि आखिर उन्होंने ऐसा कदम क्यों उठाया। तस्वीरें देख सकते हैं कि एक भाई तुसी ਵੱਡੇ ਛੋਟੇ ਆ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੋਈ ਸੀ ਕੱਲ ਤੁਹਾਡੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ? ਨਹੀਂ, ਕੱਲ ਮਿਲਣਾ ਜੀ, ਹਫਤਾ ਪਹਿਲੇ ਆਏ ਸੀ। ਠੀਕ ਠਾਕ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਰਨਾਲ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਜਾਂ? ਮੈਂ ਗਰੋਂਡੇ ਰਹਿੰਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਗਰੋਂਡੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਉਹ ਨੇਵਲ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ। ਹਾਂਜੀ। ਤੇ ਬਿਮਾਰੀ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਬਿਮਾਰ ਸੀਗੇ? ਬਿਮਾਰੀ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਜੀ, ਫਰਕ ਦੀ ਵੱਧ ਜਾਂਦੀ ਘਟ ਜਾਂਦੀ। ਸ਼ੂਗਰ ਵੀ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਇੱਕ ਨਾਲ ਦੋ ਹੋਰ ਬਣ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਫਿਰ। ਹਾਂਜੀ। ਬੰਦਾ ਸੋਚਦਾ ਵੀ ਪੈਸੇ ਲਾ ਰਿਹਾ, ਆਰਾਮ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਬਿਲਕੁਲ। ਘਰ ਦਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕੀ ਕਰਨਾ। ਹਾਂ। ਇਹ ਕਦਮ ਕਿਉਂ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ? ਤੁਸੀਂ ਵੱਡੇ ਹੋ ਭਰਾ, छोटे हो? आप देख सकते हैं कि छोटे भाई हैं, आंखों में आंसू लिए छोटा भाई खड़ा है करनाल के कल्पना चावला के मर्चरी हाउस में। किसी को समय का पता ही नहीं होता। भाई यही सोच रहा है कि आखिर मेरे बड़े भाई ने ऐसा कदम क्यों उठाया। जब आवाज़ आई तो हर कोई परिवार का सदस्य जो घर में था वो बाथरूम की तरफ भागा कि बाथरूम से इतनी तेज़ आवाज़ क्यों आ रही है। तो आप देख सकते हैं करनाल के कल्पना चावला के मर्चरी हाउस में परिवार इस समय काफ़ी ज़्यादा परेशानी में आके नम है। लेकिन क्या बचा है? जब परिवार का सदस्य ही चला जाए तो आप सोच सकते हैं कि क्या बचा है इनके पास। तो तस्वीरें आपको दिखाई जा रही हैं। देख सकते हैं आप करनाल के कल्पना चावला के मर्चरी हाउस से, जहां पर प्रीतम सिंह जी का परिवार इस समय पहुंचा हुआ है। काफी ज्यादा परेशानी में है परिवार। कल शाम का मामला, नेवल में फौजी कॉलोनी के रहने वाले लगभग 70 साल के प्रीतम सिंह जो काफी समय से परेशान चल रहे थे। बताया जा रहा है परिवार की तरफ से कि उनकी डिप्रेशन की दवाइयां भी चल रही थी, क्योंकि काफी ज्यादा परेशानी उन्होंने अपने दिमाग पर ले ली थी। लेकिन अब पुलिस इन्वेस्टिगेशन का मामला है कि आखिर 70 साल के बुजुर्ग ने अपने साथ ऐसा क्यों किया। बताया ये जा रहा है कि कल शाम घर के बाथरूम के अंदर प्रीतम सिंह जाते हैं, जब परिवार के सभी लोग घर में मौजूद होते हैं और उसके बाद उन्हें एक आवाज जो है सुनाई देकर परिवार वाले देखते हैं बाथरूम के अंदर, तो प्रीतम सिंह जी अपने साथ ऐसा कर चुके होते हैं। लेकिन मामला ये है कि आखिर उन्होंने इस तरीके का कदम क्यों उठाया। करनाल के कल्पना चावला के मर्चरी हाउस में उनके परिजन इस समय पहुंचे हुए हैं। मेरी आप सभी साथियों से यही अपील रहेगी कि इस वीडियो को अपना सहयोग अवश्य दे और हर यही गुजारिश की जाती है कि जिंदगी में उतार और चढ़ाव हमेशा चलते रहते हैं, अच्छे और बुरे दिन हमेशा रहते हैं। कई ऐसे मामले जिंदगी में हो जाते हैं जो समय आने पर ठीक भी हो जाते हैं। लेकिन आप अपने दिमाग पर किसी भी चीज का कोई भी प्रेशर ना लें। आप सोच सकते हैं कि बुजुर्ग द्वारा ऐसा कदम उठाने के बाद परिवार पर क्या बीतेगी। और पारिवारिक सदस्य जितने भी यहाँ पर इस समय पहुंचे हुए हैं, हर कोई काफी ज्यादा परेशानी की हालत में है। मेरी आप सभी साथियों से अपील यही रहेगी कि इस वीडियो को सभी के सभी व्हाट्सएप और फेसबुक में साझा जरूर करें। आप देख रहे हैं करनाल की आवाज, रचना तलवार के माध्यम से सीधी तस्वीरें करनाल के कल्पना चावला के मर्चरी हाउस। इनका नाम प्रीतम सिंह था और ये काफ़ी टाइम से परेशान चल रहे थे। इनके कुछ केस वगैरह भी थे थोड़े भाई किसी के साथ, तो उसी परेशानी में काफ़ी दिनों से पीछे भी इनकी दवाई वगैरह चल रही थी डिप्रेशन की भी, तो उसी से परेशान होकर इन्होंने कल शाम को। कौन से गांव में रहने वाले थे? ये नेवल के पास कॉलोनी है, फौजी कॉलोनी, वहाँ के रहने वाले थे। कौन कौन था उस समय परिवार में जब उन्होंने ऐसा किया? परिवार में सभी थे। लड़का इनका जॉब पे गया हुआ था, बाकी छोटे बेटे की बहू थी और बाकी परिवार वाले सभी मेंबर थे। पत्नी भी इनके घर पे थे। कल कुछ ऐसा हुआ था जिससे बुजुर्ग काफी ज्यादा परेशान थे? काफी समय पहले से ये परेशान चल रहे थे, केस करके। कितने समय से ऐसा चल रहा था? कोई साल 1.5 साल हो चुका है। इसी चक्कर में केस चल रहा है, इसी चक्कर में ही परेशान थे। और जिस समय कल रात को ऐसा उन्होंने किया तो वो बाथरूम में थे और परिवार सारा उसी समय बाहर था? हाँ, परिवार बाहर था। कोई ऐसी चीज जो उन्हें ज्यादा परेशान कर रही थी? बस ये ही केस कोर्ट कैरी करके ही सिस्टम खराब था उनका, इसी चक्कर में ही डिप्रेशन की दवाई भी चल रही थी उनकी। पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया? हाँ जी, पुलिस मौके पे आ गई थी और मामला दर्ज कर लिया। नेवल के रहने वाले हैं? हाँ, ये फौजी कॉलोनी, नेवल के पास फौजी कॉलोनी है, उसमें रहते हैं। लगभग कितनी उम्र है बुजुर्ग की? 65 से 70 साल।